हेलो दोस्तों, वेलकम टू पूर्ण हेल्थ टिप्स। दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में मुल्तानी कंपनी की कूका कफ सिरप के बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों, मुल्तानी कंपनी की कूका कफ सिरप लिक्विड फॉर्म में है। तुलसी कफ रेमेडी मधुमेह रोगियों के लिए सुरक्षित। दोस्तों, ये तुलसी से बनी हुई कफ सिरप है। ये मधुमेह जो डायबिटीज पेशेंट है वो भी इस कफ सिरप को ले सकते हैं। इसमें शुगर का 0% है। दोस्तों, ये कूका कफ सिरप सभी प्रकार की काशी के लिए लाभदायक है। ये कफ सिरप सूखी काशी या बलगम वाली काशी दोनों ही प्रकार की काशी के लिए लाभदायक हैं। दोस्तों, ये शुद्ध आयुर्वेदिक कफ सिरप हैं। अब मैं इसके अंदर मिले हुए इंग्रेडिएंट्स के बारे में आपको बताना चाहता हूँ कि ये कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स से ये कूका कफ सिरप है जो मुल्तानी कंपनी की है बनी हुई है। इसके बारे में बताता हूँ। तुलसी। दोस्तों, तुलसी शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। तुलसी से काशी के अंदर बहुत जल्दी आराम मिलता है। वासा, यह कफ को पतला करके बाहर निकालती है। दोस्तों, वासा का रिजल्ट ही बहुत अच्छा मिलता है इस कफ सिरप के अंदर। ये जो हमारे कफ शरीर के अंदर फेफड़ों के अंदर जम जाता है उसको पतला करके बाहर निकालने का काम करता है। कुलंजन, ये भी काशी के लिए बहुत अच्छा कार्य करता है। कुलंजन सांस लेने में दिक्कत को दूर करता है। जो भी हमारे काशी आती है कभी भी, तो काशी आने से शरीर में बलगम बहुत ज्यादा रहता है, तो सांस लेने में दिक्कत होती है। सांस लेने में दिक्कत होने को दूर करता है ये कुलंजन। यष्टि मधु, यह भी काशी के लिए बहुत अच्छा कार्य करता है। यह गले के रोगों में लाभदायक है। यदि किसी के काशी की वजह से गले में दिक्कत हो रही हो, गले में किसी भी तरह की दिक्कत हो रही हो, तो यष्टि मधु इसके गले के रोगों के लिए बहुत अच्छा काम करता है। ये पीपली, दोस्तों, ये कफ को उत्पन्न होने से रोकता है। दोस्तों, पीपली एक ऐसा इंग्रेडिएंट्स है, ये एक बार इस कफ सिरप को लेने के बाद जब कफ शरीर से बाहर निकल जाता है तो दोबारा उत्पन्न होने से रोकने का कार्य ये पीपली करता है। दोस्तों, ये सभी इंग्रेडिएंट्स इस कफ सिरप में मिले हुए हैं। दोस्तों, यदि किसी के कितनी भी पुरानी काली काशी, किसी भी प्रकार की काशी हो, तो ये कफ सिरप जरूर एक बार यूज करें। ये जड़ से खत्म कर सकती है किसी भी प्रकार की बलगम वाली या सूखी काशी को, या बहुत पुरानी काशी को भी ये खत्म कर सकती हैं। दोस्तों, इस कफ सिरप को नॉर्मल ठंडी या सूखी जगह रखना चाहिए। इसको सनलाइट, सूर्य के प्रकाश से दूर रखना चाहिए। अब मैं इस कफ सिरप की MRP के बारे में आपको बता देता हूँ। इस कफ सिरप की MRP 95 रुपये है। ये आयुर्वेदिक मेडिकल पर आपको अवेलेबल हो जाएगी। दोस्तों, इस कफ सिरप पर लिखा हुआ है सूखी व बलगम वाली काशी सर्दी, जुकाम, गले की खराश आदि में उपयोगी है। इन सभी के अंदर ये कूका कफ सिरप बहुत अच्छा काम करती है। दोस्तों, अब मैं इस कफ सिरप के डोजेज के बारे में आपको बता देता हूँ। इस पर लिखा हुआ है 2 टीस्पून 10 ml 3 times a day for all as directed by the physician. If cup prescribed, consult your doctor. दोस्तों, इसके ऊपर लिखा हुआ है 2 चम्मच अर्थात 10 ml 3 टाइम आप दे सकते हो दिन के अंदर, और ज़्यादातर आप डॉक्टर की
सलाह के अनुसार ही इस कफ सिरप का यूज करें। दोस्तों, इस कफ सिरप को बच्चों से दूर रखना है आपको। दोस्तों, इस कफ सिरप के अंदर जो तुलसी है वो 100 mg मिली हुई है, वासिका है 400 mg मिली हुई है, कुलंजन ये भी 400 mg मिला हुआ है, यष्टि मधु 250 mg मिला हुआ है और पीपली ये 100 mg मिला हुआ है। इन सभी इंग्रेडिएंट्स में ये mg के अनुसार मिले हुए हैं। दोस्तों, ये कफ सिरप वयस्क के लिए बहुत अच्छा काम कर रही हैं। दोस्तों, ये कफ सिरप इसकी मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में ही है। ये मुल्तानी फार्मेसी प्राइवेट लिमिटेड द्वारा बनाई जाती हैं। दोस्तों, ये 100% नेचुरल कफ सिरप है। दोस्तों, यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, सब्सक्राइब करो और कमेंट करके बताओ आपको ये वीडियो कैसा लगा। थैंक यू दोस्तों।